Hi guys, it's Anuvama. Welcome back to my channel, Crackboard 1920. So, आज हम बात करेंगे application of sets. Exercise 1.6, first chapter. Relation between A and B. There are two sets, set A, set B. This is universal set. What is the relation between A union B and A intersection B? This complete portion shows A union B. And this small portion shows A intersection B. This complete term is A and this complete term set B. Now, if we calculate number of A union B, this equals to number of A plus number of B minus number of A intersection B, right? Suppose, kabhi aapko given hai number of either A or B. There are two different sets, either A or B, that means A union B. When we have given an A and B, that is A intersection B. Number of A and number of B. There are four factors. Three are given, four is to be calculated. Okay. Now, number of A minus B is same as number of set A only. Kabhi hume A only find karna hai ya A minus B find karna hai. That is equals to only A means only this reason. And this reason means when we subtract intersection from set A, we have A only. That means number of A minus number of A intersection B, right? In the same way, if we have to calculate number of B minus A, then or and B only. That means number of B minus number of A intersection B. That means this portion. This is number of B only. ठीक है? Suppose हमारे पास three sets given है. NCERT का जो exercise 1.6 है, उसमें केवल एक formula use है. ये वाला formula mainly. ठीक है? लेकिन miscellaneous में हमारे पास question है, जिसमें three sets भी हमारे पास हैं. तो three sets के लिए जो हमें diagram draw करना है, उसको भी हम पहले फॉर्मूले को देख लें, उसके बाद क्वेश्चंस हम स्टार्ट करेंगे. थ्री सेट्स ए बी एंड सी. यूनिवर्सल सेट ए, सेट बी एंड सेट सी. ए बी सी, राइट? This smaller triangular region shows intersection of these three sets and this complete portion is A union B union C. ये जो इन दोनों का portion है, ये show करता है A intersection B को. In the same way, this portion is B intersection C. And the same way, this portion is A intersection C. ठीक है? Suppose we have to calculate number of A union B union C. Union of all these three sets. Then, number of A plus number of B plus number of C. Then, minus. Number of A intersection B minus number of A intersection C minus number of B intersection C, then plus number of A intersection B intersection C. Three sets के लिए ये formula आपने use करना है. Suppose आपको कहीं पे calculate करना है, in this case only A. Only A का क्या meaning होगा? Only A means केवल ये वाला जो portion है, इतना portion. ठीक? Only A में आपने क्या करना है? A से minus करना है A intersection B को और A intersection C को और plus करना है तीनों का intersection. ठीक? इसी type से अगर हमें only B find करना है, तो only B के लिए number of B minus number of A intersection B minus B intersection C and all three intersection. इसी टाइप से C only. ठीक है? अब हम लेते हैं इसके questions. Question number 3, exercise 1.6.
नंबर ऑफ ए हु स्पीक्स हिंदी 250, नंबर ऑफ बी 200 हु स्पीक्स इंग्लिश एंड टोटल पर्संस आर 400 हु स्पीक आइदर हिंदी और इंग्लिश दैट मीन्स यूनियन. फाइंड द नंबर ऑफ पर्संस हु स्पीक बोथ हिंदी एंड इंग्लिश, बोथ मीन्स इंटरसेक्शन वी हैव टू फाइंड. सिंपल फॉर्मूला हमने अप्लाई किया, नंबर ऑफ ए यूनियन बी, नंबर ऑफ ए प्लस नंबर ऑफ बी माइनस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी. फोर टर्म्स हैं, थ्री हमें गिवन है, वैल्यूज पुट कर दिया हमने. यहाँ से हमें इंटरसेक्शन की वैल्यू मिल गई, दैट इज 50. सेवन्थ क्वेश्चन है, नंबर ऑफ ए यूनियन बी इन अ ग्रुप ऑफ 65 पीपल 40 हु लाइक क्रिकेट, 10 हु लाइक क्रिकेट एंड टेनिस बोथ, दैट मीन्स टेनिस इंटरसेक्शन, ए इज 40, यूनियन इज 65. अगेन फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैलकुलेट नंबर ऑफ बी. नंबर ऑफ बी मीन्स ए यूनियन बी इज इक्वल्स टू नंबर ऑफ ए प्लस नंबर ऑफ बी माइनस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी. वेन वी सब्स्टिट्यूट दीज वैल्यूज, नंबर ऑफ ए यूनियन बी इज 65, नंबर ऑफ ए इज 40, नंबर ऑफ बी एज इट इज एंड इंटरसेक्शन इज 10, सो नंबर ऑफ बी इज 35. नाउ वी ऑल्सो कैलकुलेट बी ओनली, दैट मीन्स टेनिस ओनली. टेनिस ओनली का क्या मतलब है, नंबर ऑफ बी माइनस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी, दैट मीन्स दीज आर नंबर टेनिस ओनली, दीज आर नंबर टेनिस ओनली. ठीक है, तो डबल सेट के लिए इस टाइप से आपने फॉर्मूला अप्लाई करना है. अब देखिएगा थ्री सेट्स के लिए हमने कैसे सॉल्व करना है क्वेश्चन. नाउ क्वेश्चन नंबर 15 ऑफ एक्सरसाइज मिसलेनियस एक्सरसाइज फर्स्ट, इन अ सर्वे ऑफ 60 पीपल इट वॉज फाउंड दैट 25 पीपल रीड न्यूज़पेपर एच, 26 रीड न्यूज़पेपर टी एंड 26 अगेन रीड न्यूज़पेपर आई, 9 रीड बोथ एच एंड आई, 11 रीड एच एंड टी, 8 रीड T and I, 3 read all 3 newspapers. Find, first part is the number of people who read at least one of the newspaper. Now second part is the number of people who read exactly one newspaper. Kis type se solve karna hai isme hume? Question hai, number of A, that is 25 who read newspaper H. Number of B, 26 who read newspaper T. And number of C, 26 again who read newspaper I. Number of A intersection C, H and I, 9. Number of A intersection B, who read H and T, that is 11. B intersection C, who read T and I. Okay? And all three, that means A intersection B intersection C, this is 3. Now complete value union hume given hai 60. Sabse pehle humne यूनिवर्सल गिवन है 60. यूनियन के लिए हमें फाइंड करना है आइदर वन न्यूज़पेपर, दैट मीन्स ए यूनियन बी यूनियन सी. सिंपल फॉर्मूला हमने अप्लाई किया, नंबर ऑफ ए प्लस नंबर ऑफ बी प्लस नंबर ऑफ सी माइनस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी, नंबर ऑफ बी इंटरसेक्शन सी, नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन सी प्लस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी. सब वैल्यूज हमारे पास है, केवल हमने वैल्यूज पुट की और सिंप्लीफाई किया. लेकिन जो सेकेंड पार्ट है, जब हमें एग्जैक्टली वन न्यूज़पेपर फाइंड करना है, तो इसका मतलब पहले एग्जैक्टली ए फाइंड करेंगे, ओनली बी फाइंड करेंगे और ओनली सी फाइंड करेंगे, तीन तीनों को ऐड करेंगे. एग्जैक्टली ए, इसका मीनिंग क्या है, नंबर ऑफ ए माइनस इसमें से जो दोनों का कॉमन है, बी के साथ बी और सी के साथ बी, यानी नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी एंड नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन सी, वो माइनस करना है और तीनों का इंटरसेक्शन प्लस करना है. बिल्कुल ऐसे ही एग्जैक्टली बी हम फाइंड करेंगे, नंबर ऑफ बी माइनस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी, देन बी इंटरसेक्शन सी बट प्लस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी. ऐसे ही हमने सी के लिए नंबर फाइंड किया और तीनों को हमने क्या करना है, ऐड कर देना है. सपोज एग्जैक्टली टू फाइंड करना है अगर कहीं पे आपको, तो एग्जैक्टली टू का मीनिंग क्या होगा, ये हमने लिया वेन डायग्राम. थ्री सेट्स का मीनिंग है आप इस टाइप से डायग्राम ड्रॉ करेंगे. एग्जैक्टली टू दैट मीन्स दिस पोर्शन एंड दिस पोर्शन ओनली. ठीक है,
अब इस पोर्शन को फाइंड करने के लिए आपने क्या करना है, ये है कंप्लीट आपका सपोज ए सेट बी सेट सी सेट, यानी ए इंटरसेक्शन बी प्लस बी इंटरसेक्शन सी और प्लस ए इंटरसेक्शन सी, उसमें से माइनस कर देंगे थ्री टाइम्स ऑफ ऑल थ्री इंटरसेक्शन। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपने ट्राई करने हैं। अब सेट्स में केवल हमारे पास बचता है प्रॉपर्टीज ऑफ सेट्स, जो मिसलिनियस में आपके पास फोर और फाइव क्वेश्चंस हैं, प्रॉपर्टी बेस्ड इंपॉर्टेंट टाइप है, उसको हम जनरल में ही प्रूव करते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करेंगे। सो आज इस वीडियो में केवल इतना ही। अच्छी लगे तो लाइक माई वीडियो, शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल। टिल देन बाय बाय। Would you come to me? Would you come to me? Would you come to me?